Yeah. देखाती दिल ऐसा लगाया जिन्हें में मरने को मुसलमा भूल गए अब यार का जादू चल भी चुका तो तमाशा बन दी गए आपस में तो लड़ना बस याद रहा दुश्मन को मिटाना पू गए हम

शैतान उस बंदे पर जल्दी हमला करता है जो गफलत का शिकार हो शैतान की कोशिश रहती है कि इंसान या तो मुशरक हो जाए या फिर झगड़ाड़

कि हमने बनु आदम से यह आहद लिया कि तुमने शैतान का कहा नहीं मानना इसलिए कि शैतान वो तुम्हारा खुलम खुला दुश्मन है शैतान इंसान से जो भी कहता है उसमें इंसान के लिए खैर नहीं होती उसमें दुश्मनी मुसमर होती है इंसानियत को शैतान ने किस कदर गुमरा कर दिया इसके बावजूद भी तुम्हें अकल नहीं आ सकता फिर भी तुम उस दुश्मन के पीछे चलते हो जो हर लिहाज से तुम्हे जहन्नम की तरफ ले जाने की कोशिश में लगा रहता है और अगर ये शैतान इंसान को शर्क पर ना लगा सके और इंसान को मुश्रफ ना बना सके फिर उस शैतान की दूसरी कोशिश ये होती है कि इंसान का फिर दिल साफ ना रहे इंसान रहम दिल हो और इंसान की सोच अच्छी ना रहे मेरे भाइयों अल्लाह ताला ने हमें को तो ईद से नवाज दिया नमाज रोजा खैरा तो हम करते हैं शैतान इससे तो हमें नहीं हटा सका हमारे अकीदे में फलर नहीं डाल सका नमाज के रास्ते में रोड़े नहीं अटका सका बाकी नेकी के कामों में वो आड़े नहीं आया जबकि कोशिश में लगा रहा जब उसकी कोशिश नाकाम हो गई बस अब उस शैतान का सिर्फ एक ही काम बाकी था वो ये कि आपस में लड़ाई इख्तरा झगड़े और फसादा ये शैतान की ये कोशिश बाकी रही है और जब हम मुआरे का मतला करते हैं हम इस नतीजे तक पहुंचते हैं कि शैतान की ये कोशिश काफी हद हाँ तक कामयाब रही है मेरे भाइयों याद रखें नफरत का एक चोर दरवाजा है फसादार का एक चोर दरवाजा है लड़ाई और झगड़े का एक चोर दरवाजा है बड़ा अहम मौजू है दुण दुण है। मैं समझता हूं यह मौसम और यह ओनवान हर माशरे की हर बिरादरी की हर खानदान की हर सोसाइटी की असल जरूरत है इनको नंबरों में रात से बयान किया जाए कि नफरत का चोर दरवाजा क्या है लड़ाई और झगड़े का चोर दरवाजा क्या है बिरादरियों में जो फूट पड़ जाती है इसका चोर दरवाजा आखिर क्या है कि जिसकी वजह से लड़ाई झगड़ा कथा रकनी ये पैदा हो जाती है जब तक हम इस चोर दरवाजे को बंद नहीं करेंगे इस चोर दरवाजे को तोड़ नहीं डालेंगे ये झगड़े ये फसादा भाई भाई का अख्तला बड़े छोटे का इस का इतना यह घर का इतना उस वक्त खत्म नहीं होगा जब तक कि हम नफरत का चोर दरवाजा तलाश नहीं करेंगे वो नफरत का चोर दरवाजा क्या है वो नफरत का चोर दरवाजा गलत फहमली गलत फहमली मांगा कुछ होता है हम कुछ समझ बैठते हैं यह नफरत का ये चोर करवा अपनी राय के पीछे चलना जो दह में आया वो कर गुजरना बात की तहकीफ और तस्दीक ना करना यह गलत फहमी जब इंसान इस गलत फहमी का शिकार होता है फिर नतीजा क्या निकलता है दिल में नफरत कतारहमी लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है इसी गलत फहमी की वजह से इंसानियत की जिंदगी जहन्नम बन जाती है इसी गलत फहमी की वजह से हमने कतल होते देखे हैं। इसी गलत फहमी की वजह से घर बर्बाद होते देखे हैं इसी गलत फहमी की वजह से हमने तलाके होते देखी हैं इन तमाम चीजों की जब हमने वजह देखी वजह सिर्फ और सिर्फ जो है वो गलत फहमी है जिसकी बुनियाद पे ये सारे मामला एक सच्चा वाक्य ये खातून घर में अकेली मौजूद है उसका का घर में नहीं वो अपनी डिट्टी पे गया हुआ है घर में टेलीफोन पड़ा था घंटी बजी खातून टेलीफोन के करीब आई उसने टेलीफोन का रिसीवर उठाया कार जब रसीद की तो क्या देखती है आगे कार करने वाला एक मर्द है और आप समझते हैं अनजाने में अगर कोई नंबर किसी खातून का मिल जाए तो फिर फोन करने वाला बड़ा नरम मिजाज रखते हुए नरम गोशी के साथ बड़े मोहब्बत के अंदाज में जो है वो गुफ्तू करने की कोशिश करता है उस फोन करने वाले ने ऐसे ही किया उस औरत ने जब ये देखा कि ये मुझे फरेब में डालना चाहता है उसने टेलीफोन का रिसीवर रख दिया काल बंद हो गया कुछ दिन जुड़े फिर दोबारा फोन आया और उस औरत ने फोन को फिर दोबारा रिसीव किया रिसीवर उठाया तो कॉल करने वाला फिर वही मर्द था जिसने पहली दफा कॉल की इस वक्त भी उस औरत का काम घर में मौजूद नहीं था वो मर्द उस औरत से फिरी होने लगा उस औरत ने रिसीवर रख दिया तीसरी बार, कुछ दिनों के बाद दुबार, फिर दोबारा फोन आता है जब फोन आया उस वक्त औरत का मिया खामद उधर में मौजूद था औरत अपने काम काज में मशरूब रही उसका मियाँ जाता है फोन का रसीवर उठाता है काल जब रसीव करता है आगे देखता वो फोन करने वाला वो कहता है देखो मैं पहले भी दो दफा फोन कर चुका हूँ आपने मेरी बात नहीं सुनी मैं आपको बड़ा चाहता हूँ फरेब के अंदाज में और फिर होने लगा उसके मर्द ने उस औरत के खामद ने ना आओ देखा ना ताओ देखा फोन का रिसीवर नीचे रखा सा टेबल पड़ी थी टेबल के ऊपर शीशे का गिलास पड़ा है उसने वो शीशे का गिलास उठाया और गुस्से में आके उसने वो गिलास अपने सीढ़ी की तरफ मारा नतीजा क्या निकला वो शीशे का गिलास किसी ऐसी नाजिक जगह पे लगा कि वो लगते ही और वहां नीचे गिरी और फोर। वही फोर। उसकी डेडबॉडी को अपना दिया गया अब मर्द को तश्वीश लाहब हो गई उसने कार का डेटा निकलवाया वही कार का डेटा जब निकाला गया तीन काले मौजूद हुई और तीनों कालों में कोई भी ऐसी चीज कि औरत को जाए मेरे जब ये डेटा निकाला गया देखा गया तो यह सिर्फ और सिर्फ औरत का जो कतल हुआ उसकी बुनियाद गलत फहमी थी खान गलत फहमी का शिकार हुआ उसके नतीजे में उसने गिलास उठाया और मारा जिसकी वजह से औरत की उसी वक्त कटेथ हो गई मेरे भाइयों हर मामले की तहकी जरूरी है हर मामले की तस्दीक जरूरी है जरूरी नहीं कोई जो बात आप तक पहुंचे वो सच्ची हो जरूरी नहीं जो बात आप तक पहुंचे वो झूठी हो खबर सच्ची हो खबर झूठी हो तस्दीक देता है और पुराने मरीज ने यही फरमाया फरमाया वालो, अगर तुम्हारे तक कोई मामला पहुँचे तुम्हारे तक किसी बात की खबर पहुँचे तुम्हें क्या चाहिए फरमाया खाता पर मामला की तस्दीक कर लिया करो मामला तहकीक कर लिया करो जब तुम मामला माम करोगे मामला करोगे की से जाओगे अगर तुम मामला किए बगैर मामला किए बगैर तुम नतीजा निकालने की कोशिश करोगे नतीजा ये निकलेगा मुस्तबिल में तुम शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी परेशानी उठानी उठानी पड़ेगी नदामत उठानी पड़ेगी अल्लाह साहब ने फरमाया लोगो तहकीक कर लिया करो गलत सहनियों का शिकार मत हो जाया करो प्यारे पैगम्बर इस तरह तो सराम से बुखारी की हदीज आप लगी है। इस सराम मस्जिद नबी में साफ बैठे हुए रात का वक्त है माँ जी सफिया रानी अल्लाह प्यारे पैगम्बर प्यारे तरह तो सराम की खिदमत में हाजिर हुई थोड़ी देर दे गुप्तगू में मसरूफ रही रात का कुछ तो हिस्सा गुजर चुका है इमान कहना सलाहम ने ने से घर के मामला के बाद सफिया अल्लाह तआला घर जाने की इजाज़त करने लगी अब करती है मरूम मुझे घर जाना है इजाज़त दीजिए मैं घर जाऊँ इमाम कहना सल्लाह तलाम ने फरमाया सफिया फेले न जाओ मैं तुम्हें घर तक छोड़ के बाल तो के साथ समाप्त करवाई है कहीं गलत फहमी का शिकार हम तो नहीं जिसकी वजह से बिरादरियों में इतना जमात में इतना लोगों में इख्तलाम नफरत फैलते जा रही मोहब्बतें कम होती जा रही बढ़ते जा रही हिरारहियाँ कम होती जा रही है घर घर में फूट पड़ी है घर घर एक का शिकार हो चुका है साफ बहु का झगड़ा कहीं बाप बेटे का झगड़ा है कहीं माँ बेटी का नजर आता है प्यारे से गुम्बल सराह ने फरमाया सफिया तो अकेले जाओ मैं तुम्हें छोड़ के आता हूँ को छोड़ने के लिए बच्चे से बाहर निकले अपने घर की तरफ जा रहे थे क्या देखते हैं दूर से दो आदमी आपकी तरफ आ रहे जिस रास्ते से आप जा रहे थे उसी रास्ते दो आदमी आए दो आदमी जब करीब आए उन दो आदमियों ने देखा के मोहम्मद रास्ता बदल लिया के इमाम के साथ कोई खातून आ रही इमाम कहना सल्लाह स देखा की इस रास्ते पे आ रहे थे मुझे देखे रास्ता बदल लिया है आप अरे तो सलाम ने कर करने वाले इसी रास्ते पे हो जाइए इसी रास्ते पे आ जाइए आपने सलातो सलाम ने फरमाया कहीं तुम तो गलत तरीके का शिकार ना हो जाना कहीं गलती का शिकार ना हो जाना आपने सलातो सलाम ने फरमाया इन्ना महा तो तुम तो होयय न ये मेरी बीवी सफिया है जो मेरे साथ जा रही ये मेरी सोजा है ये मेरी बीवी है साहब राम ने के फरमाने लगे आज करते हैं मासूम इस तस्दीक की जरूरत क्या थी हमने कौन सा आपसे तस्दीक नामा मांगा है प्यारे पैगम्बर सलाह तो सलाम ने फरमाया आराम शैफाना यजरी मिनल पानी का मजरत समी मैंने तुम्हारे बगैर मुताबे से अपना तस्दीक नामा क्यों दे दिया है इसलिए कि इंसान के अंदर शैतान ऐसे गर्दिश करता है जैसे खून रगों में दौड़ता है मैंने समझा कि तुम्हें बता दिया जाए कहीं तुम गलत फहमी का शिकार ना हो जाओ

की माँ ने कहना भी आराम फरमाने लगे अचानक क्या देखती हूँ रात का काफी तो हिस्सा गुजर चुका है मेरे अचानक जाग हुई मैंने देखा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह अपने बिस्तर पे मौजूद नहीं पहले लेटे हुए थे अब आप अपने बिस्तर पे मौजूद नहीं सैयद आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा सोचने लगी अब देखो शैतान गलत डालने लगा है सोचने तो लगे ये होता ना ना सोच हो सकता है इन्होने कहना सल्लाह अपने किसी और अहलिया के यहाँ चले गए अब अगर ये सोच सोच के आप सो जाते न उठते तो गलत फहमी का शिकार तो हो गई थी ना कि नेरी बारी मेरे घर में और मेरी बारी में किसी और अहलिया के पास ऐसा क्यों हुआ है अब ये शैतान सोचा नहीं लगा था सैयद आए थे रबी अल्लाह तआला ना उठे हैं अंधेरी रात है कमरे का अंधेरा है कोई लालटेन नहीं जला हुआ कोई मोमबत्ती नहीं जली कोई दिया नहीं जला हुआ कोई रोशनी नहीं ऐसे हाथों के साथ टटोलते टटोलते फरमाती है मैं पहुंची मुल्ला रसूल के करीब मैंने देखा के, के तना रहे थे भैया करना उठ के देखती गलत फहमी का शिकार हो जाती गलत फहमी के हिसाब के लिए भैया उठी है के तो थीटे तो थीटे जाके देखती हैं। उधर गलत फैले की बुनियाद ये थी और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सतेने पड़े अल्लाह की तारीफ में बयान फरमा रहे थे फरमाया इन जा तुम करते बंडिना भई पता भयानू तस्दीक कर लिया करो इखलात से बच जाओगे तस्दीक कर लिया करो इखलात से बच जाओगे बात की तस्दीक कर लिया करो घरेलू झगड़ों से बच जाओगे नफरत के चोर गलवाड़ों से बच जाओगे आइए

चार तो के बाद हजरत उस्मान रबी अल्लाह तू उम्र शाहरुख रबी अल्लाह के पास आए और कहने लगे उमर मैं आपकी बेटी हफ्ता से निकाह करने के लिए तैयार नहीं यही अल्लाह फिर अपनी बेटी हफ्ता का हिस्सा लेके सब सिद्दीक रबी अल्लाह तनों के पास से शीख ले गए उनसे भी जाकर दावत दी

मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह सैयद हम्जा रजी अल्लाह तआला के हो गया जब आपका निकाह सैयद हम्जा रजी अल्लाह तआला से हुआ अगर सहाबी से निकाह हो जाता तो आम खातून थी जबकि अल्लाह को तो मंजूर नहीं था अल्लाह को तो मंजूर मंजूरी था कि ये उम्मुल मोमिनीन बनेगी मोहम्मद रसूलुल्लाह की बीवी रसूलु बनने के बाद शादी हो गई अब वो कल फिर रभीाल घर से चले उम्र फारूक के पास रशीक ले उम्र फारूक रभी के पास बैठे हुए थे और आकर कहने लगे उमर मैं आपके पास आया हूं आप मेरे पास अपनी बेटी का रिश्ता लेटे आए थे मैंने आपको इनकार किया था अब आया हूं कि कहीं आप किसी गलत फहमी का शिकार न हो बात यह है मैं एक दफा बैठा हुआ था मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि किया कि दिल करता है कि मेरे निकाह में उम्र फारूक की बेटी हफ् अब मैं क्योंकि ये सुन चुका था मैंने उस वक्त आपको ये बताना मुनासिब तो ना समझा जब सैयद हफ्सा का निकाल मोहम्मद और रसूलम के साथ हो गया उस गब फहमी के इशारे के लिए मैं आपके पास आया हूं कहीं आपके दिल के अंदर कोई मलाल अब वो तस्दीक के बारे में बातेंगा मेरे भाइयों अगर कोई खबर हम तक पहुंचे हमारा भी हक बनता है हम उस खबर की तस्दीक करें बैठ के परों पगंडा मत बनाए ये कर दूंगा वो कर दूंगा ये हो जाएगा वो हो जाएगा आज आप देखें बिरादरियों में इस तरह बहु में इस बाप बेटे में इस खानदान के खानदान टूट गए घर के घर बर्बाद हो गए हाजी तलाशें हो गई नोटते तलाशों तक पहुंच जाती है अगर हम इन चीजों को चटेले तलाश करें तो फिर नफरत का चोर दरवाजा अगर हमें हाँ नजर आएगा तो वो सिर्फ और सिर्फ उसकी बुनियाद गलत फहमी होगी मेरे भाई इन गलत फहमियों को खत्म करना होगा बात अभी भी और बाकी है लेकिन वक्त इजाजत नहीं देता दिल ही रही इन शाला इसी मजमून को इसी बात को आगे चलाऊंगा अल्लाह समझने की रामजित की तो कथा